एक बार की बात है, जंगल के बीच में एक प्यारी चिड़िया रहती थी। उसका नाम चंपा था। चंपा बहुत खुशमिजाज और सबकी प्यारी थी। हर दिन वह अपने मीठे गीतों से पूरे जंगल को जगाती थी। सभी जानवर उसकी मधुर आवाज को सुनकर बहुत खुश होते थे। एक दिन चंपा का जन्मदिन आने वाला था, लेकिन उसे खुद इसका ध्यान नहीं था। जंगल के सभी जानवर उसके लिए एक खास सरप्राइज प्लान कर रहे थे। वे चाहते थे कि चंपा का जन्मदिन कुछ खास हो, इसलिए उन्होंने मिलकर उसके लिए एक बड़ी पार्टी की तैयारी शुरू कर दी। तितली ने रंग बिरंगे फूल इकट्ठे किए, खरगोश ने गाजर का केक बनाया और मोर ने अपने पंखों से जगह को सजाया। सारे जानवर उत्साहित थे और सब अपनी अपनी तैयारी में लगे थे। किसी ने चंपा को कुछ भी नहीं बताया, ताकि सरप्राइज सही रहे। आखिरकार वह दिन आ गया। सुबह सुबह चंपा अपने घोंसले से बाहर आए और हमेशा की तरह गाने लगी। तभी उसने देखा कि पूरा जंगल कुछ अलग लग रहा था। उसने इधर उधर देखा, तो हर जगह रंग बिरंगे फूल और सजावट थी। चंपा को कुछ समझ में नहीं आ रहा था। तभी अचानक सारे जानवर उसके सामने आए और जोर से बोले, सरप्राइज! हैप्पी बर्थडे चंपा! चंपा की खुशी का ठिकाना नहीं रहा। उसे बिल्कुल भी अंदाजा नहीं था कि उसके दोस्तों ने उसके लिए इतना सब कुछ किया है। जानवरों ने उसे एक सुंदर ताज पहनाया और खरगोश ने केक लाकर उसके सामने रखा। चंपा ने खुशी खुशी केक काटा और सभी जानवरों ने मिलकर जश्न मनाया। उस दिन जंगल में ढेर सारी मस्ती, नाच गाना और खेल हुए। चंपा ने अपने दोस्तों को धन्यवाद दिया और कहा, ये मेरा सबसे यादगार जन्मदिन है। इस तरह चंपा का जन्मदिन बहुत ही धूमधाम से मनाया गया और वह दिन हमेशा के लिए उसकी प्यारी यादों में शामिल हो गया। एक बार की बात है, जंगल के बीच में एक प्यारी चिड़िया रहती थी। उसका नाम चंपा था। चंपा बहुत खुशमिजाज और सबकी प्यारी थी। हर दिन वह अपने मीठे गीतों से पूरे जंगल को जगाती थी। सभी जानवर उसकी मधुर आवाज को सुनकर बहुत खुश होते थे। एक